हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, अब आप लोग इट्स वी के ऑफिशियल गिरिडीह की साउंड टेस्टिंग सुनेंगे, तो कृपया शांत रहें और दिल के मरीज हमारे डीजे से दूर रहे। Ladies and gentlemen, I'm your DJ. Let's check the highest frequency. Now, let's check the mid frequency. Great, and let's check the low frequencies. तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये तो इट्स वी के ऑफिशियल गिरिडीह वाले का छोटा सा ट्रेलर था। मुझसे जलने वाले अब और जलने को तैयार रहे, क्योंकि अब पूरे शहर में इट्स वी के ऑफिशियल गिरिडीह वाले का जलवा होगा। बेटा, हमारे बजाने पर जमी तो जमी आसमान बोलेगा, कब्रिस्तान से उठ के शैतान बोलेगा। तेरा फट जाएगा पिछवाड़ा बेटा, जब तू अपना कान खोलेगा, कान खोलेगा, कान खोलेगा। अभी काम चालू है दोस्तों कैबिनेट का। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नागटी डैम पे।